तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज पार्ट ऑफ स्पीच? टुडेस टॉपिक इज पार्ट ऑफ स्पीच एंड नाउन एंड प्रोनाउन. फर्स्ट ऑफ ऑल यू नो अबाउट व्हाट इज पार्ट ऑफ स्पीच. इन एनी एवरी लैंग्वेज देयर आर सम वर्ड्स व्हिच मेक अ सेंटेंस. ओके, व्हेन वी स्पीक, व्हेन वी अंडरस्टैंड दीज वर्ड्स इन अवर लैंग्वेज, वी कैन इजीली अंडरस्टैंड अदर्स कन्वर्सेशन. ओके, यस, यू मस्ट राइट दीज ऑन योर नोटबुक्स एंड कॉपीज. ओके, देयर आर नाइन पार्ट ऑफ स्पीच. स्पीच इन इंग्लिश, इंग्लिश में जो है नो पार्ट ऑफ स्पीच है. ठीक है, फर्स्ट इज नाउन, सेकंड इज प्रोनाउन. ओके, थर्ड इज एडजेक्टिव, फोर्थ इज वर्ब, फाइव इज एडवर्ब एंड सिक्स प्रेपोजिशन. ऑन द सेवेंथ पोजिशन कंजंक्शन. एट इज इंटरजेक्शन एंड लास्ट इज आर्टिकल ऑन द नाइंथ पोजिशन. आर्टिकल्स. ओके, देर आर नाइन पार्ट ऑफ स्पीच. वन इज नाउन, सेकेंड इज प्रोनाउन, थर्ड इज एडजेक्टिव, फोर्थ इज वर्ब, फिफ्थ इज एडवर्ब एंड सिक्स इज प्रपोजिशन. सेवन कंजंक्शन, एट इंटरजेक्शन एंड नाइन इज आर्टिकल. ओके, नाउ वी लर्न अबाउट नाउन एंड प्रोनाउन. ओके, क्विकली राइट दिस ऑन योर कॉपीज. ओके, सो नाउ वी टॉक अबाउट नाउन फर्स्ट. Because your topic is noun and pronoun, we just talk about noun and pronoun. I write this just for your understanding. Okay, so first is noun, जिसे हम उर्दू में इसम बोलते हैं. इसम means नाम, name. So according to this, noun is the name of every person, place or thing. Okay, what is noun is the name of every person, place or thing. For example, boy, city, okay, tree, pencil, pen, desk, moon, sun, chair, cat, dog, etc. There are many nouns in the world. Okay, there are few examples. I write this on the board. Okay, in sentence, for example, Ali play hockey. Okay, so there is Ali and hockey. These are noun in the sentence.
See the other example. Sky, this is a cat. Here, cat is noun in the sentence. Okay. We can also write another example. This is our school, and school is here is noun. These are the example of noun. I hope you can understand now. So I repeat this once again. Listen carefully. What is noun? Noun is the name of every person. Person means bird, insan. Okay. Place, jaga, or thing means cheese. The name of every person, place, or thing. यानी किसी भी चीज के, किसी भी पर, जगह और चीज के नाम को हम क्या कहते हैं? Noun बोलते हैं. For example, boy, city, tree, pen, desk, moon, sun, chair, cat, dog, etc. Okay? And also we write book. Okay? And there are many. Okay? So in sentence, Ali play hockey. हमने एक sentence लिया, Ali play hockey, plays hockey. So here Ali and hockey, the underlined word is noun. Okay. Here this is a cat, and cat is your noun. And this is our school, and here school is your noun. Okay. Now next to word other topic pronoun. हम प्रणाम करेंगे, क्विकली इसे राइट डाउन कर लें. क्लास शॉप अकॉर्डिंग टू टाइम, टाइम पे क्लास ज्वाइन किया करें. ओके, सो नाउ वी कैन डू, वी आर डूइंग अदर टॉपिक. प्रोनाउन जो है वो हम नाउन की जगह सेंटेंस में यूज करते हैं. सी द डेफिनेशन. नाउन इज अ वर्ड, इज अ वर्ड टू यूज इंस्टेड ऑफ, इंस्टेड ऑफ, इंस्टेड मीन्स की बजाय. Instead of noun in the sentence. Sentence में noun को जो है, noun की जगह हम pronoun use करते हैं. Why? Because to avoid, avoid means नजरअंदाज करना. To avoid the repetition. Repetition. Sorry, repetition of the same word. हम बार बार एक word को sentence में किसी के नाम को use नहीं कर सकते. That's why हम use करते हैं pronoun को. For example, yes, you must write these on your notebook. Yes, Zainab, notebooks पे इसको लिखना है. Okay. I repeat this definition again. The noun is a word to use instead of noun in the sentence to avoid the repetition of the same word. Same word की repetition को हम avoid करने के लिए हम use करते हैं. हम noun को, sorry, pronoun को use करते हैं. For example, example, he, I, we, you, they, she, he, it,
कोई, दीज आर द प्रोनाउन एंड वी यूज instead of noun in the sentence. Okay, for example, sentence में लेते हैं, sentence अगर हम लेते हैं जैसे Ali is a boy, he is intelligent, intelligent student, वो एक अकलमंद तालिबे इल्म है. अब देखें, हमने यहाँ पे पहले नेम यूज किया, अब यहाँ पे बार बार नेम यूज नहीं करते. अगर आप लिखे अली इज अ गुड बॉय, अली इज अ इंटेलिजेंट स्टूडेंट, तो ये गलत हो जाएगा, ये सही नहीं होगा, ये प्रोनाउंस भी सही नहीं होगा, साउंड भी अच्छा नहीं दे रहा. तो दैट्स व्हाई हमने फर्स्ट सेंटेंस में तो नेम लिखा, लेकिन उसको अवॉइड करने के लिए हमने यहाँ पे ही यूज किया. ठीक है, इस तरह से सेंटेंस में जब यूज हो रहा होगा, ये सारे वर्ड्स क्या कहलाते हैं, ये वर्ड्स जो है वो कहलाते हैं प्रोनाउंस. एक और ले लेते हैं एग्जाम्पल, शी इज अ ब्यूटीफुल गर्ल. तो हियर शी इज अ प्रोनाउन ऑफ द सेंटेंस एंड हियर ही प्रोनाउन ऑफ द सेंटेंस. लाइक एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, सीधा अदर एग्जाम्पल, आई play cricket. Here I is pronoun of the sentence. I hope you understand now what is noun and pronoun. Your lecture is now complete. If you have any question, you can ask me. कौन सा पेड़ नंबर क्लास अलाउड है.